वाहे जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह अकेले बैठ के सौ बार वागुरू वाहगुरु करो संगत से मिलके एक बार वाहगुरु बोल दो फल बराबर अकेले बैठ के जाए बंदा पची पाठ जब जी साहब के करे चौबी साहब के करे संगत में मिलके एक पाठ कर लो ते फल बराबर गज के अक् सचना संगत से मिलके बाणी पढ़ना सिमरन करना इसका फल कई गुना बढ़ जाता है मेरे गुरु रामदास महाराज का एक वचन है संगत का गुण बहुत अधिकारी पढ़ सुआ गणक उदारे संगत का गुण बौद्ध अधिकारी कई गुना फल बढ़ जाता है संगत से मिलके जपना इसीलिए गुरु घर में संगत की महानता है गुरु जी कहते हैं मेरे माधो जी सत संगत मिले सो दरिया जो संगत से जुड़ गया उसका बेड़ा पार संगत में आके कृपा वर्त दी जैसे बच्चा स्कूल जाए रोज जाए आज और कल और परसों और बच्चे को धीरे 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 सब पता लगता है और एक दिन बच्चा डिग्री लेके एक ऐसे मुकाम पे पहुंच जाता है पर एकदम नहीं हुआ धीरे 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 रोज बच्चे ने जाना शुरू किया ऐसे ही जो गुरु का प्यारा रोज गुरु जी के पास बैठता है वाणी पढ़ता है सुनता है संगत में हाजिर भरता एकदम नहीं धीरे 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 रंग लागत लागत भाव भागत भागत धीरे धीरे रंग लगता है धीरे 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 करता है गुरुद्वारा एक स्कूल है दाद संगत हमारी क्लास है गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज हमारे कौन है टीचर प्रिंसिपल और हम सब लोग कौन है पढ़ने वाले ना आए तो माँ पूछती है बेटा तेरे स्कूल जाने का क्या फायदा बता मुझे आज तू तो क्या नया पढ़ के आए बच्चा जब ट्यूशन जाता है तो आते समय माँ कॉपी चेक करती है बेटा आज क्या सीखा तुमने इसी तरह गुरु का प्यारा गुरु के दर पे आए संगत में आए ते कुछ ना कुछ सीख के जाना चाहिए को सतना और जे भावना से आएगा ना ते गुरु की कृपा वर्त दी आनंदपुर की धरती गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज उनके चरणों में संगत सुभा भाई दया सिंह जी ने पूछा महाराज संगत करने का फल बताओ संगत करने का क्या महात्म है संगत कैसे करनी चाहिए हमें संगत में कैसे आना चाहिए कैसे बैठना चाहिए धन गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज कहने लगे भाई ऐसा करो पानी लेके आओ एक बर्तन में एक पत्थर का टुकड़ा लेके आओ कुछ पतासे ले आओ और एक टावल लेके आओ तौलिया टावल जो जो समान गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने मंगवाया सिख लेके आए धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी कहने लगे अब इस पानी में पतासे भी डाल दो पत्थर भी डाल दो और जो टावल है वो भी डाल दो तो उस पानी में तीनों को ही डाल दिया पतासे भी डाल दिए पत्थर का टुकड़ा भी डाल दिया और टावल भी डाल दिया फिर दीवान सजा राग् की संगत सुन रही है महाराज सुन रहे हैं आनंद ही आनंद आनंद ही आनंद में आनंद है ही गुरु चरणों से जुड़ के है हम सब कहते हैं ना जी वहां घूमने गए आज तो आनंद ही आ गया किसी दिन घर में अच्छा खाना बन जाए ना तो कहते हैं जी आज तो आनंद ही आ गया खाने का दास बेनती करता है वो आनंद नहीं वो सुख होता है जो थोड़े, थोड़े समय के लिए आता है बाद में मिट जाता है आनंद पता कहां है धन गुरु अमरदास महाराज कहते हैं आनंद आनंद सबको कह आनंद गुरु दे कहते तो सभी आनंद है आनंद है आनंद है, है। महाराज कहते आनंद तो कभी पता चलता है जब बंदा गुरु चरणों से गुरु की बाणी से जुड़ता है गज गया को सतना आनंद आनंद सबको कह आनंद जानिया जानिया दीवान की समाप्ति हुई गुरु गोविंद सिंह मारे कहने लगे भी दया सिंह ऐसा करो भी अब जो पानी में वस्तु डाली थी वो निकालो टावल निकालो टावल निकाले मारे कहने लगे इसको तार में डाल दो डाल दिया महाराज कहने लगे पत्थर भी निकालो निकाले महाराज कहने लगे पतासे भी निकाल दो भाई दया सिंह जी कह लगे महाराज तो नहीं निकलेंगे पतासे कैसे निकलेंगे महाराज कहने लगे कुछ समझे नहीं महाराज हम अज्ञान अलप मत थोरी तुम बिरद खावो आप कृपा करके समझाओ महाराज हम कहां समझते हमारी इतनी मत कहा है हम आपकी महिमा समझे सची बात है बंदा कहीं भी पहुंच जाए पर परमेश्वर की महिमा को बंदा कभी नहीं जान सकता गज के आपको सतना कोई न जाने तुम राय अंत पूछे थे रहरास में पढ़ा ना हमने अभी अभी बड़े मेरे साहिबा गहर गंभीरा गुनी गहीरा कोई न जाने तीरा की ताकि वड़ कोई नहीं जान सकता गुरु की महिमा ना कोई नहीं महाराज आप समझाओ गुरु गोविंद सिंह महाराज कहने के पहली संगत होती है टावल जैसी थोड़ा समय गुरु शब्द का असर रहता है थोड़ा समय कथा याद रहती है साखी याद रहती है बाद में भूल जाती है दूसरी संगत वो होती है पत्थर जैसी पत्थर को जितना समय मर्जी पानी में रखो जब बाहर निकालोगे सूखे का सूखा कठोर का कठोर कुछ सतसंगी ऐसी होते हैं जिनके ऊपर थोड़ा समा असर रहता है। वो संगत टावल जैसी दूसरे सत्संगी वो होते हैं जो पत्थर जैसे सारी जिंदगी उम्र निकल जाती है गुरुद्वारे आते आते, आते पढ़ते पढ़ते संगत करते करते पर जीवन में कोई चेंज नहीं कोई बदलाव नहीं वही काम लोभ मोह अहंकार वही ईर्ष्या वही हंकार वही खाना पीना वही बुरे गुण वही बुरियाँ सारा कुछ और तीसरी संगत तो होती है गुरु तो गोबिंद सिंह साहब कहने लगे पतासे जैसे विरले गुरमुख होते हैं जो पतासे जैसी संगत करते हैं पतासा पानी में धुल के अपना आप खत्म करके पानी का ही रूप हो जाता है विरले गुरु के प्यारे होते हैं जो बाणी पढ़ते पढ़ते संगत करते करते सिमरन करते करते गुरु का ही रूप हो जाते हैं परमेश्वर का ही रूप हो जाते हैं जिन हर जपिया से हर हर मिलिया के लाली जो उसका ही रूप हो जाते हैं हर हर जन दोई एक है विध विचार कक्ष सो संगत जी ये है संगत का महात्मा आओ, अब करो अरदास गुरु अपनी अपनी, चरणों में करो अरदास शब्द में सबने बोलना है और मन से अरदास जैसे सागर में पानी का कोई अंत नहीं है ऐसे मेरे जीवन में बुरियाइयों का कोई अंत अवगुणों का कोई अंत नहीं है बादशाह आप कृपा करो आप एक इब्राहिम पैगंबर हुए हैं उनका एक बेटा था बुरी संगत में चला गया लोगों को पता चला तो लोगों ने इब्राहिम को उलामा दिया भी आप दूसरों को उपदेश करते हो आपका अपना बेटा बुरी संगत में चला गया दास अक्सर बेटगी करता है ਆਪਣੀ ਸੰਗਤ ਕੇ ਉਪਰ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ ਅਗਰ ਸੰਗਤ ਅੱਛੀ ਹੋਈ ਤੂੰ ਵੀ ਸੁਖੀ ਤੇਰੇ ਮਾਪੇ ਬਾਪ ਵੀ ਸੁਖੀ ਤੇਰੀ ਵੀ ਸੋਭਾ ਤੇਰੇ ਜਨਮ ਦੇਨੇ ਵਾਲੋ ਕੀ ਵੀ ਸੋਭਾ ਐ ਬੰਦੇ ਅਗਰ ਤੇਰੀ ਸੰਗਤ ਗਲਤ ਹੋ ਗਈ ਤੇਰੀ ਤੋਂ ਬਦਨਾਮੀ ਕਮ ਹੋਗੀ ਤੇਰੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਕੀ ਬਦਨਾਮੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਏਗਾ ਜੱਗਿਆ ਕੋ ਸਤਨਾ कुछ ना करे बंदा सिर्फ अपनी संगत के ऊपर ध्यान दे बस कि मेरी संगत क्योंकि तो जैसी संगत वैसी आज कपड़े हमने पाए हैं ना जब कोई भी कपड़ा बनता है वो सफेद रंग का ही बनता है बाद में जिस रंग में उसको डाल देते हैं दलारी वही रंग वो ले लेते हैं आज बच्चे बैठे हैं हम सब बच्चे ही हैं तुम मात पिता तेरे तुम्हारी कृपा में कितने भी बड़े हो जाओ करोड़पति बन जाओ अरबपति खरबपति कहाँ भी पहुंच पहुँच जाओ दुनिया को सलामा करे पर जब गुरु जी के सामने आओगे तो जही कहोगे तुम मात पिता हम बारक तेरे यही तेरे बच्चे बच्चा पता किसे कहते हैं जो अभी बचा है काम क्रोध लोभ मोह का चुनी क्रोध गुस्सा लो तो इससे बचा है कहते संगत के ऊपर बोलना है तो इब्राहिम का बच्चा बुरी संगत में चला गया लोगों ने कहा इब्राहिम अपने बच्चे को समझाओ इब्राहिम ने बच्चे को बुलाया बड़ा समझाया बच्चा कहा माने इब्राहिम कहने लगे बेटा जे पकड़ पैसे जा बाजार से कोयले लेके आ कोयले कोला लेके आ तो जो इब्राहिम पैगंबर थे वो सफेद कपड़े पहनते थे जैसे सूफी महात्मा जो होते हैं वो काले वस्त्र पहनते हैं दो बस्तर फकीरी की निशानी है एक काला और दूसरा सफेद इसलिए महात्मा लोग दो बस्तर ज्यादा रखते हैं जहाँ काले जहाँ सफेद तो सफेद कपड़े पहनने थे बच्चा कोयले लेने ले ले गया जब आया तो जगह जगह पे दाग तो काल लगी इब्राहिम कहने लगा बेटा

ठीक है तू कोई बुरा काम नहीं करता तू बुरा कुछ नहीं करता पर तू बुरे लोगों के पास बैठता है तेरे खाली बैठने से मेरी पगड़ी को दाग लगा है मुझे लोग कहते हैं तेरा बच्चा कहाँ जाता है तेरा गजेरा गुरु संगत बहुत मायने रखती है दास बेनती करता आज कोई अगर गुरु से जुड़ा है ना आज कोई अमृत वेले से जुड़े हैं प्रेम से जुड़ा है आज कोई जग्गी साहब से जुड़ा है तो वो संगत का नतीजा है संगत का असर है ਔਰ ਆਜਾ ਕੋਈ ਟੰਟਾ ਹੈ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਹੋ ਬਸ ਤੋਂ ਉਹ ਬੁਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਾਲ ਕੋਈ ਜੁੜਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ ਅੱਛੀ ਸੰਗਤ ਬੰਦੇ ਕੋ ਜੋੜ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਅੱਛੀ ਸੰਗਤ ਬੰਦੇ ਕੋ ਉਤਾਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬੁਰੀ ਸੰਗਤ ਤੋੜ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਬੁਰੀ ਸੰਗਤ ਮਾਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਸੰਗਤ ਔਰ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜ जिनके दरबार में हम बैठे हैं सज्जन सच्चा बादशाह सिरशाह हादा जिस पास बैठे हैं सबनादा हो राजा के राजा महाराज के महाराजे सच्चे बादशाह गुरु ग्रंथ साहिब जी दुनिया में ग्रंथ बहुत है पर किसी ग्रंथ को गुरु का दर्जा नहीं मिला ये केवल गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी को गुरु का दर्जा मिला सारे धर्म ग्रंथ सत्कार योग हैं पर जितनी रिस्पेक्ट, जितना सत्कार गुरु ग्रंथ साहब जी का हम करते हैं शायद बाकी नहीं इसीलिए क्योंकि गुरु ग्रंथ जी माने ओ, की इसीलिए जब चौर साहब करते हैं ना ऐसे चौथ साहब करते हैं भी महाराज हाजिर नाजर बैठे हैं ऐसे ऊपर से जैसे गुरु नानक साहब बैठे चलो चौर साहब की बात आई है तो मैं छोटी जी तो बात बोलूं अपना परिवार कई बार हमको कुछ बातों का नहीं पता होता है अनजाने में जो गलती हो जाए वो भूल है और भूल बख्शी जाती है सारे मेरी बात को ध्यान से सुनना समझना अच्छी लगे तो मान लेना जब भी हम दरबार में आते हैं तो हम बाहर से हाथ धो के आते हैं मेरे को पता है सभी हाथ धो के आते हैं जैसे ही हम दरबार में आते हैं हम माथा टेकते हैं तो हाथ हम नीचे लगाते हैं छत्र ऊपर उस पे हमारे पाँव लगे होते हैं हम वहां चलते हैं हमसे पहले भी बड़ी संगत आई होती है तो वहां से तो हाथ धो के आगे पर हाथ पे हमारे पैर वाले फिर हमारे मन में चाह होता है कि मैं भी चौर साहब करूँ मैं भी करूं करो चौर साहब करने का बड़ा महात्म है महापुरुष कहते हैं जो भावना से गुरु जी को प्रतख जान के नेम प्रेम से चौर साहब करता है ना जैसे जैसे, जैसे कोई चौर साहब करते हैं उसके कर्मों का कर्जा उतरता है महापुरुष कहते हैं अगर तौर किसी के ऊपर कर्जा चढ़ जाए ना माया का तो वह गुरु ग्रंथ साहब जी की चौर साहेब करे जैसे जैसे चार साहब करेगा तैसे तैसे उसका कर्जा उतर जाता है नहीं यकीन तो करके देख लेना तो चौर साहब करते हैं। फिर बाहर से तो हाथ धो के गए नीचे हाथ लगे फिर वही पैर वाले हाथ से हम सह पकड़ते हैं।, फिर हम बैठते हैं तो बैठते समय नीचे हाथ लगाते हैं वो पे भी हमारे पैर लगे, लगे। फिर हमारे मन में आता है कि हम पाठ करें गुटका सह पोथी सह जब तो वही पैर वाले हाथ के हाथ से हम पीठे हाथ गुटका सह पकड़ते हैं। उसके अलावा जब पाठ करते हैं फिर हमसे क्या भूल होती है माँ कहते हैं अगर जुबानी पाठ करना है कंठ तो करो अगर पोथी साहब पे पाठ करना है ताब्या पे पाठ करना है गुरु की जूरी में तो इश्नान होना चाहिए हाथ सुचे होने चाहिए जब पोथी पकड़ लो फिर आपके पास से तो सिर्फ आओ होना चाहिए आँख साफ करनी आंख में पुगली है मुख साफ करना कान में कुछ करना है तो सिर्फ आओ से करना ये तो कई बार क्या देखते है एक हाथ में गुटका साहब होता है और दूसरे हाथ से साथ, कान साथ। कई बार एक हाथ पाओ खुजली होती है और वही हाथ से फिर गुटका साहब को ऐसे करते हैं और फिर हम सब पता क्या कहते हैं जी हम तो इतने पाठ करते हैं इतना वाणी पढ़ते हैं हमको फिर भी दुख है हमको फिर भी कृपा की बातों का हम ध्यान ही एक और बात फिर क्या होता है हम पाठ कर रहे हैं तो बीच में फोन बज गया तो एक हाथ में गुटका साहब दूसरे हाथ में फोन जो सबसे झूठा है ये खाते टाइम भी हमारे साथ है सोने वाले बेड के ऊपर भी हमारे साथ है और वॉशरूम में भी ये हमारे साथ है ये बहुत बेहतरीन होती है घोर अच्छा अच्छा फिर पाठ करते क्या होता है कि जब आप स्लो बाणी पढ़ रहे हो तो ठीक है जब ऊंची बाणी पढ़नी है तो मुंह ढका होना चाहिए क्योंकि छोटे छोटे थुक थुक के जो कान होते हैं वो पे जाते हैं क्योंकि गुरु गुरु है अमृत सारे महापुरुष जहाँ तक कहते हैं कि अगर ग्रंथी सिंह ने हुक्मनामा लेना है ना तो बैठते समय जो नीचे वाली चादर है ना वहां भी हाथ नहीं रखनी चाहिए क्योंकि वहां भी पिट लगी पैर जहां तक अगर माइक पकड़ने तो सिर्फ से पकड़ने हुक्मनामा लेते हैं कई ऐसे पर वहां पे हमारे लगे होते हैं हाथ हो जाते तो यही कारण है दास अक्सर करते जितनी बाणी आम संगत पढ़ती है महापुरुष उतनी बाणी नहीं पढ़ते पर उनको फल ज्यादा मिलता है हम पीछे रह जाते हैं क्यों वो थोड़ी पढ़ते हैं मर्यादा से सुचमता से ध्यान से पढ़ते हैं और हम क्योंकि तो भावना की बात बाबा जी वाहेगुरु नाम है चढ़े जो श्रद्धा गुरबारे उतार और जिसके मन में श्रद्धा होगी वो सत्कार करेगा ही करेगा तो आज के बाद पढ़ो चौर साहब करो कोई मना नहीं है पर सुचमता का इन बातों का जरूर ध्यान